अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आप खराटे मारते हैं और खराटों की वजह से आप या आपके घर वालों में परेशान होते हैं तो उसके लिए आपको एक बहुत आसान टिप और आसान इलाज बताता हूं, जिसको इस्तेमाल करके आप खराटों से निजात पा सकते हैं और नींद सुकून की नींद सो सकते हैं। तो इसके लिए नोट कर लें, आपको चाहिए होगा 20 ग्राम जैतून का तेल यानी ओलिव ऑयल, 20 ग्राम, और 10 ग्राम आपको चाहिए होगा पुदीने का एक्सट्रैक्ट यानी पुदीने का सत्त आपको चाहिए होगा। दोनों को आपने इकट्ठा मिला लेना है और बिल्कुल बारीक पीस के साथ को इसमें या एक्सट्रैक्ट को पीस के ग्राइंड करके मिला लेना है। उसके बाद तेल में मिला के बाद ये तेल जो है आपने रात को सोते वक्त आपके नाक में दोनों तरफ उंगली से लगा लेना है। खराटों से निजात मिल जाएगी।